Question says if I purchased a hair dryer for rupees 5400 including 8% VAT, find the price before VAT was added. Let price before VAT रुपीज एक्स और बोल रहा है 8% पे वैट लगा है, तो वैट कितना हुआ x इंटू 8/100, 8x अपॉन 100. सो कॉस्ट प्राइस प्लस वैट इज इक्वल्स टू सेलिंग प्राइस. कॉस्ट प्राइस कितनी है x प्लस वैट कितना लगा 8x अपॉन 100. सेलिंग प्राइस कितनी 5400. तो 108x equals to 5400 into 100. The x will be 5400 into 100 upon 108. अपन जब इसको इससे कैंसिल करेंगे तो ये 50 होता है. 50 into 100 is 5000. So rupees 5000 was the cost before VAT.